ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸਾਹ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਬੈਠੀ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਆਈ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨ ਪਰਛਨ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਸਮੁੱਚੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਗੱਜ ਵੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜਦ ਦਾਸ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਥੀ ਗੱਡੀ ਚਲਾਉਂਦਾ ਉਹਨੇ ਟੇਪ ਲਾਈ ਸੀ ਤੇ ਮਨ ਨੂੰ ਐਡੀ ਤਸੱਲੀ ਹੋਈ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਬਦ ਚੱਲਿਆ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਸੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰੀਏ ਘਰ ਨੌ ਨਿਧ ਆਵੇ ਤਾਏ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਏ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅੱਜ ਜੇ ਆਏ ਹੋ ਨਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਗੁਰੂ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਔਰ ਜੇ ਗੁਰੂ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਤੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਜਕਾਰਾ ਛੱਡੋ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਆਵਾਜ਼ ਗੂੰਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਨਾ ਆਪਣੇ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਕਲਯੁਗੀ ਆ, ਭੁੱਲਣਹਾਰ ਆ, ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਤਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਕੇਵਲ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਲੈਂਦੇ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਇਹ ਕੇਵਲ ਇਤਿਹਾਸ ਤੱਕ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਗਾਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬਾਲੇ ਹੋ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਉਹ ਸਿੰਘ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਹਿੰਦ ਦੀ ਚਾਦਰ, ਤਿਲਕ ਜੰਝੂ ਦੇ ਰਾਖੇ, ਜਦੋਂ ਮੁਗਲਾਂ ਦੀਆਂ ਫੋਰਸਾਂ, ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਜਦੋਂ ਧੱਕਾ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਅਤਿਆਚਾਰ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਧਰਮ ਪਰਿਵਰਤਨ ਕਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਮਾਹੌਲ ਕੋਈ ਸਖਾਵਲੇ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਮਗਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ, ਅਵਲ ਅੱਲਾ ਨੂਰ ਪਾਇਆ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਸਭ ਬੰਦੇ, ਏਕ ਨੂਰ ਤੇ ਸਭ ਜਗ ਉਪਜਿਆ ਕੌਣ ਭਲੇ ਕੋ ਮੰਦੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਉਦੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਾਸਾਨੀ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਰਸਤਾ ਵਿਖਾਇਆ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਕੁਫਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜਾਈ ਸੀ, ਝੂਠ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਧੱਕੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜਾਈ ਸੀ, ਔਰ ਸੁਨੇਹਾ ਸੱਚ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਸੱਚ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੋਈ। ਅੱਜ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਕੁਛ ਉਹ ਜਿਹੇ ਬਣੇ ਆ। ਇਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ, ਇਹ ਗੁਰੂਆਂ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ। ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਬੈ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਭਾਸ਼ਣ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦਾ ਸਾਂ, ਮਗਰ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਬੋਲਣ ਦਾ, ਜੀ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਵਰਗਵਾਸ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਲਾਲ ਉਸਮਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਟੀਮ ਨੂੰ, ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ, ਗੋਲਡੀ ਜੀ ਨੂੰ, ਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਮਰਾ ਜੀ ਨੂੰ, ਬਲਟਵਾ ਸਾਹਿਬ, ਰਣੀਕੇ ਸਾਹਿਬ, ਹਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸੰਧੂ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਸੱਜਣ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣ ਤੋਂ ਵਿਚਰ ਗਿਆ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਹੈ ਭਾਈ ਕਿ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡਾ ਇਕੱਠ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਇਕੱਠ ਨਾਲੋਂ ਦੁੱਗਣਾ ਹੈ, ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਦਕਿ ਕਦੇ ਸਠਿਆਲੇ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਸਠਿਆਲੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਬੈਰੀਅਰ ਹੋਰ ਲਾਇਆ, ਸਾਡੀ ਗੱਡੀਆਂ ਰੋਕੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਮੇਰਾ ਆਪ ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਸਨ
पुलिस दे वीर ओ जाके बेनती करके खिला के आए। मैं मुलाजम वीरा दा भी धन्नवाद आ भाई, थोड़ी गल ही कर दी उधरों तो रोक ही छड़िया ना, उत्थे दो टेंट लाए आ उन्होंने तो बैरियर सिटिया। तो मैं पूछया प्रोग्राम ते आया कौन है, कहिंदे एक तां तमात्र आया, दूजा लालजीत भुल्लर कहिंदे आया, ते तीजा तमात्र दे नौ ते बड़ा हसी महंगा हो गया ना किथे आहो तां हुणे ही मुड़िया तमात्र कोलों। तू सियाणा फिर भी मेरे वीरो, इन्हां दे वजीरां दीआं दौड़ां हले साल होया ते इन्हां दीआं लोकी दौड़ां लवाउण लग पए आ। हले तां एक अद्धी आ कामलपुरे दौड़ां लवाईआं, मैनूं लगदा तेरे आंढ गवांढ च ही। अच्छा अच्छा तूं ही लवाईआं, चलो बाला हत्थ ना खड़ा कर ते सवेरे किथे उह झूठा परचा ही दित्ता होवे तेरे ते। मगर मैनूं पता मन बण गया लोकां दे, वेखो सवा साल ये हनीमून पीरियड होंदा, हले नवा नवा ब्याह होया होए। मैं कहना भगवंत माना, जे तू भी कदे 3000 बंदियां तो छड के किथे आवे ना, अखाखी आले वर्दी आले दी लिहाज कर जांदे लोग। जे तू किथे कल्ला आवे तो दौड़ा तेरिया भी ओह जिहा लवाउण खेतां च किवें भजदा जावे लोग दसणगे। मेरे वीरो चलो कल आके चले गया, वह गल सियानी आदी, अज इंटेलीजेंस ने कहा कि तेरा विरोध हो जाना, और विरोध होना क्यों नहीं। सात संगत जी अज दे जमाने च जो गुरु साहब ने सच की गल ते होका देन दा पहरा देन दी गल कीती होवे, अज दे जमाने च जे मुलाजम वीर खलोते है एक पासे बाबा साहब अंबेदकर की फोटो लाउंदे है, दूजे पासे शहीद भगत सिंह की फोटो लाउंदे है, ते साध संगत जी ते बाबा साहब अंबेदकर साहब की कहिंदे सन कि लोकतंत्रिक तरीके नाल जे कोई धरना दवे ते ए उहदा संविधानिक हक है। दसो किड्डा अज दे इतिहास च किड्डी माड़ी तरीक है कि एक पासे रखड़ पुन्निया दा मेला होवे, एक पासे ड्रामा रचिया जा रहा होवे। बादल साहब पहली बारी वेख्या आंगनवाड़ी वर्कर ते हेल्पर दी भर्ती एक रूटीन प्रक्रिया, ये हर सरकार च होंदी रही है, जदों वैकेंसी होंदी है इहने चिट्ठी दा ड्रामा रचिया। एक पासे ड्रामा और उत्थे किसे धी भैण कोलो चलो मैं उहदा सत्कार करदा जिहने इहदे हथ च रखड़ी बन्नी, मगर उस भैन नूं मैं पुछना चाहुंदा रखड़ी बन्नण तों पहलां किथे 5 लाख डीसी दफ्तर दे मुलाजमां बारे, कदे कानूगो एसोसीएशन बारे, पटवारी एसोसीएशन बारे, उन्हां मुलाजमां बारे भी सोच लैणा सी जिन्हां ते अज एसमा लाती। एसमा दा मतलब समझदे हो, जिवें एनएसए लगदी है यूआपा लगदी है, ओह जी एसमा लाती कि जे आपका हक मंगोगे, जे रोस धरना प्रदर्शन करोगे तो सीधा ही परचा होके अरैसट हो जाओगे, कोई दसण की लोड़ नहीं कि थोड़े ते कार्रवाई क्यों हो रही है, डिसमिस हो जाओगे नौकरी तो। ते ए ओ सी जदों भगवंत मान की सरकार आई सी तो कहिंदा सी मेरी सरकार आ लैण दिओ, मास्टर महिंदर का मुंडा कहिंदा सी, ते धरना नहीं लगू, कोई रहू ना, कोई टैंकी ते ना चढ़ू, लोकां नूं हक सच की आवाज रौला ही नहीं पाउणा पैणा, घरे बैठे मिलू। मैं बाला पिछे नहीं जांदा, एक सीपी शर्मा 646 टीचर यूनियन जेड़े पीटीआई दे ने ओ टैंकी ते चढ़ी सी, 11वां महीना सी 21 सन दा, 21 साल 2021 दा, ते केजरीवाल दिल्लियों चल के आया सी। वेखो ड्रामेबाज किड्डे आ, 500 किलोमीटर 250 आना 250 जाना, ते टैंकी ते चढ़ी पैण नूं कहिंदा सी भैणे असी दिल्ली च लोकां नूं इंग्लैंड भेजदे हां, न्यूजीलैंड भेजदे हां,
स्वीडन भेजते कि आ कांग्रसी एडे माड़े है, ये आपके टीचर टैंकी से चढ़ाते हैं। साड़ी सरकार आलण दे, असी थोनू पक्का कर देंगे। अज रक्षा बंधन है, वो भैन जे केजरीवाल की भैन का मसला नहीं हल हो रहा तो साध संगत जी जिन्हें रखड़ी नहीं बनाई ज बनी नहीं उन्हों का की हालात बन रहे होने। ला लो साहब, मिल गया जी हजार हजार रुपया, केड़ी गल मैं करा। अज बादल साहब ये लोग भोले भाले ने, मगर पंजाब के लोग घड़िल भी कटना चाहते है, आ लैन दो मौका। जे वटो वट ना ना यह जुगनू नू लोकां ने भजाया तो फिर मेरा नौ बदल दियो। और साध संगत जी मैं गल एवें नहीं कहिंदा, अज करजा पंजाब ते 3.5 लाख करोड़ का चढ़ाता जदों की मौजूदा सरकार आई है। पंजाब 55,000 कल्ला इन्हां ने चढ़ाता कि सड़कां बन गईयां जी पिंडां दीयां। आ मजीठे वाले आए हैं, चलो मजीठे तो मैं की दूर जाना, अपनी सड़कों का जो हाल होया पता ही है। एक दिन खबर ही लगूगी आ जग्गी भलवान बैठे, जग्गी खलोई माड़ा जा, आ कुर्सी ती खलो जा, खोलो चढ़ जा कुर्सी ते, ऊ तो तू चढ़िया फिरदा हुन्ना रेखदा ते। आ 6 फुट का जवान है, 6.5 फुट के टोए पै चले, जिहड़ी सड़क फतेहगढ़ चूड़िया डेरा बाबा नानक तो, डेरा बाबा नानक साहब तो फतेहगढ़ चूड़िया मजीठे अमृतसर जाती है, मेन गुरु घरां नूं जोड़न वाली सड़क। मैं होर सड़कों का गल नहीं करता, हर पिंड की सड़क टुट गई है। पिंडा च जे ग्रांट आ रही है तो केवल वित्त कमीशन, सूबे की सरकार दे कोई पैसे नहीं आ रहे। 3.5 लाख करोड़ का कर्जा, नौकरी देनी कोई नहीं, सहूलत देनी कोई नहीं, सड़कां टुट दिया जांदियां ने। बादल साहब पिछले वाला चन्नी पचता ला दिंदा सी, ये तो पच्चा तो भी गए। और मैं एडा दुख हुंदा कि अज पंजाब च ना को पूंजी निवेश, अज सब तो वध बेरोजगारी, आंकड़े कढ़ा लो, सब तो वध बेरोजगारी अज पंजाब च हो गई है। इंडस्ट्री आ नहीं रही, नौकरी मिल नहीं रही। जे नौकरी वाला आपकी गल करे तो उत्ते ऐसमा लगता, मैं लम्मी चौड़ी गल नहीं क्योंकि समा इजाजत नहीं दिंदा, मगर बादल साहब अज मैं कुछ गल्लां कह के चलिया है जी। और इस गल की वधाई साडे बोलदिया बोलदिया पंचायतों का फैसला वेखो, पंचायतों नूं भंग करता जदों जनवरी तक उन्हां दा सिकंदर खुश हो जा। किन्ने सरपंच आए इत्थे, माड़ा जिहा जकारा छड़ दिओ। बादल साहब लोकतंत्र की जिहड़ी पहली पीढ़ी है, पहली पौड़ी वह पंचायतां ने, ते पंचायतां नूं भंग करके भगवंत मान ने की एफिडेविट देता जाके हाई कोर्ट कि 1,000 करोड़ आया, ते 1,000 करोड़ मतलब लाओ 13,215 पिंड। जे हिसाब लाइए तो मसा 6-7 लाख रुपया बनता पर पंचायत, और हर पंचायत ने आप दे 5 साल 50 लाख तो करोड़ 2 करोड़ 4 करोड़ का काम कराया होया, लोगों के चुने हुए नुमाइंदे ने। मगर मौजूदा आपकी सरकार एफिडेविट की दिंदी है कि असी ता इन्हां नूं भंग करता 6 महीने पहला क्योंकि ये 1,000 करोड़ इन्हां ने खा जाना। इहदा मतलब समझे कि तुसीं पिंडां च जिहड़े बैठे हो तां तुसीं चोर है, इहदा मतलब ये है ये खा जाणगे ते कटारू चक करके तो मतलब उत्थे रखवाली करन नूं बिठाए आ ना। तू ढाली वाल टमाटर जीते हुण लग गया ओ चंगे, ते ये पहली जिहड़ी जमात है इलैक्शन लड़न वाली इन्हां ते आरोप लाता। मैं बधाई दिना कि हाले भी इंसाफ पसंद लोग जिउंदे ने। हाई कोर्ट ने गल फटकार पाई और कहा कि जे तेरी सरकार नूं बर्खास्त कर दिए ते की तेनू ये गल हजम हो जू, क्योंकि वह भी चुने हुए नुमाइंदे ने ते तू भी चुने हुए नुमाइंदा। जदों डंडा चढ़िया
अज फैसला वापस लेना पिया और जेड़े चोर कहिंदे सी अज चोर दी निगाह उन्हां ते पै गई है कि चोर तुसी हो चोर ए नहीं जेड़े चोर मोरी नाल पंचायतां नूं भंग करना चाहुंदे सी इसलिए फैसले एसमा दे खिलाफ हो मुलाजम पीर नाल खलोते हो ते पंचायतां दे फैसले दे पंचायतां दे नाल हो ते गज वज के जकारा छड्डो बोले सो निहाल बादल साहब मैं अज गल गुरु तेग बहादुर साहब की हो रही है और गुरु साहब ने हिंदू भाईचारे की रक्षा वास्ते एडी वड्डी लासानी शहादत कुरबानी देती सी बादल साहब अज दे जमाने च भावें मणिपुर पंजाब दो अड्ड अड्ड हिस्से ने मगर पंजाबी इंसाफ पसंद ने पंजाबी इंसानियत पसंद ने जे तुसी सहमत हो ते मैं ये महसूस करदा कि अज दी एकत्रता जो मणिपुर च साडी धिया पैणा दे नाल बदसलूकी जां क्रिश्चन भाईचारे नूं जिस तरह टारगेट किया जा रहा है ते जा हरियाणे च साडे मुसलमान वीरां नूं जिस तरह के उन्हां ते तशद्दुद ढाया गया जे तुसी सहमत हो ते मैं बेनती करदा इस गल दा एक मता पास होवे जेड़ा मता भाजपा दी सरकारा मणिपुर च ते हरियाणे च जो चलदियां ने ओहदी कारगुजारी ते इंसानियत दा कहान करन वाली जे गुरु तेग बहादुर साहब दे सच्चे पातशाह दे नक्शे कदम ते चलदे ते फिर सानू उहनां दी निंदिया उहनां दी हेठी जरूर करनी चाहीदी सतसंग जी इस तरह मैं एक अगली गल एक मता यह भी आवे बादल साहब इन्हे भगवंत ने करना कुछ नहीं सब झूठ का पलंदा लोग हड़ा नाल एडा क नुकसान होया कोई हिसाब नहीं तो कहिंदा सी वह दूजा टमाटर दे नाल दा ही है ना है कहिंदा मैं बकरियां दे भी पैसे दूं मुर्गियां दे भी पैसे दो दसो किनू किनू आ गए जी भाई और खराबे दे पैसे दो 16 जिलों च खराबा होया सरकार कहिंदी है 60 तो वध बंदे मर गए आ घर ढह गए अज जाके वेखो आ तरन तारण जिले च आ ढाए दे इत्थे पिंडां च हालात की बने लोगों के घर उहदे च क्रैक आ गए लोग घरां च जाण जोगे नहीं बुरा हाल है समान नुकसाना गया ते केजरीवाल ते भगवंत मान आप दे इश्तिहार ली एको गीत सुनिया ना फोटो खिच मेरी एक गीत चलता जो भगवंत आउंदा हुंदा एक बंदा डुबदा सी सेमा सेमा दा नौ सी हुशियारपुर जिले च उहनूं कढ़न चले गया किश्ती लैके किश्ती दा गेड़ा तां ऐ कढ़ दे जिवें पता नहीं मच्छी फड़न गए मुड़ के पैग शग लाउणा इन्हां ने कढ़ के लिया सेमे नूं ते किसे ने वीडियो चढ़ाती अजकल तां वट्सएप का जमाना कि सेमा कल तां किश्ती च गेड़े दिंदा फिरदा सी एमएलए नाल हर चीज ते ड्रामा साध संगत जी 186 करोड़ हड़ा ली 3 करोड़ आबादी 16 जिले 10 लाख एकड़ नुकसाने गए ते आप दी मशहूरी वास्ते किन्ने पैसे 750 करोड़ प्राइवेट जहाज 45 करोड़ की केजरीवाल की कोठी 5 कोठियां भगवंत दिया ते हले कहिंदा साडा फालतू खर्चा कोई नहीं ते जे 186 करोड़ का हिसाब लाओ ना ये 2400-2000 तो घट पर किल्ला मदद मिलती है मतलब कि जो सेंटर तो पैसे आ रहे हैं वह भी खाधे जा रहे इसलिए साध संगत जी आ हड़ा दा आ गवर्नर दे मुद्दे ते केवल ध्यान भटकाऊ जेड़ा गवर्नर नाल नहीं मिला के चल सकता बादल साहब वेले कांग्रेस की सरकार सी मगर गवर्नर दा सत्कार सी कैप्टन वेले उदों भाजपा की सरकार सी मगर मच्योरिटी लैवल सी इहदे वांगू नहीं इमैच्योरिटी की मार अज लोगों पे ने राष्ट्रपति राज नहीं लाना ना असी लगन देना
यह ड्रामा करता है कि लोगों का ध्यान भटका दो, राज रूज तक की आना, लोगों भंबल पूछे पा के इस पासे कढ दियो। इसलिए मेरे वीरो ये झूठ तो भी सचेत रहो। और मैं अज गोविंदवाल साहब के उन्होंने दो नौजवानों बारे जिन्हों की पग लाई गई थाने च, SHO नवदीप जलंधर एक नंबर डिवीजन थाना, वो दो नौजवान जशन ते उहदा नौ भरा मानवजीत, उन्हां दी पग इसलिए लाई गई। साध संगत जी आप पग दी खातर तो लोग सारा टब्बर जान आप दी दे दिंदा है, ते थाने गए आपकी भैन खातर, जदों इंसाफ नहीं मिलिया थानेदार ओ जी ने कोविड दौरान एक रेहड़ी च आप दियां फलियां बेचण वाले दी रेहड़ी ढाती सी, अंकारा होया सी, ओदे दुख करके ओदी इनकार माड़ी कारगुजारी करके आपकी भैन नाल बदसलूकी देखदिया उन्होंने जाके गोविंदवाल साहब ब्यास दरिया ते छाल मारती। दो मुंडे कल्ले कल्ले निके निके न्याणे उन्हां दियां घर दियां बुजुर्ग बाप अज तक कोई परचा नहीं दर्ज हो रहा। मैं पूछना चाहना भगवंत मान नू किनू पैसे खवाए उन्हें, ओदी मदद ते केड़ा वजीर खलोता कि तुसी लोकां दी जे पग्गां लैण ते तुसी उन्हां दी मदद ते ना जाओ। साध संगत जी अज खेड़ा साहब गल करके गए हैं, मैं गल की समाप्ति करदा। जे NSA आ दिल्ली च की हाल होया खेड़ा साहब, तुसी 32 साल आ साडे जिहड़े पटियाले जेल च राजवाना साहब 27 साल, साडे दिल्ली च भुल्लर साहब 32-33 साल, ते बिलकिस बानू वाले जिन्हां ने रेप किया होवे, जिन्हां ने सारे परिवार नू ओहदे नू मारता होवे, ओनू भाजपा की सरकार गुजरात च रिहा करदी आ ते सुप्रीम कोर्ट च जाके उन्हां दे हक च स्टैंड लैंदी आ। गोदरा राजीव गांधी तद पंजाबियां नू आंदा कि भाई ये दोहरे मापदंड ये माड़े ने, इसलिए जे सहमत हो ते जकारा छड्डो कि सारे बद्दी सिंह दे मुद्दे ते केंद्र ते सूबे की सरकार जो सियासत कर रही है बंद करे, मनुखी अधिकारा दा कार ना करे, इन्हां नू रिहा करे। सहमत हो जकारा छड्डो। इसे तरह कैलाश चंद्र शर्मा भाईचारे नाल संबंधित था, बादल साहब SHO लग्या वायरो नंगल, MLA अमरपाल श्री हरगोबिंदपुर वाला उन्हू घरे सददा, आपके दफ्तर सददा, ओदी पग लवा दिंदा। 7 घंटिया बाद जाके 9 घंटिया बाद FIR दर्ज होंदी है। मैं उस SHO का सत्कार करदा, भावे शर्मा भाईचारे नाल संबंधित है, उन्हें बयान दिते कि मैं प्राइवेट सिविल ड्रेस च भी पग बनदा ते वर्दी च भी पग बनदा, ते मेरी पग लाउण दा काम इस सरकार दे MLA ने कीती। मैं थोनू पुछना चाहुंदा जिथे गुरु साहिबाना ने पग दी शान खातर गुरु साहब दे गाह बचे बालिया ने इस पग दी शान खातर एडिया लासानियां कुर्बानियां देतियां, और अज दी सरकार आ एक बाबा इन्हां दा दादूवाल फेयर एंड लवली, मैं एक अपना धामी साहब वो कि पढ़ता सी, कि पाठ करता सी, ओदी वीडियो आई एक, मैं तो सुनिया नहीं जी। चोला जी ने गुरु का चोला पाया होवे और जेड़िया ओ शब्द वरतदा सी कि धी भैन नाल बैठी सी, सचेत हो जो जेड़ी गल सा गुरदीप सिंह करके गए है कि इन्हां लोकां तो बचण दी लोड़ है, जेड़े पंथ दे चोले पाउण ते जिन्हां नूं धी भैन दे सामने गल करन दी जाच ना होवे, जाकल ना होवे। और विधानसभा च यह झंडा वो कल जलाल उस मैं फूक तो मरवा लेनी सी जदों आया सी, वेख तां लैणा सी, खाधी पीती तो नहीं आ गया प्रधान जी, अगे तख्त साहब चले गया सी तलवंडी साहब, ये उही है मुख्यमंत्री जिहड़ा पी के श्री उत्थे जदों लग्या सी अपना श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज की हाजरी च नतमस्तक हो गया, लोगों ने दौड़ा लवाइया सन।
इस लई बचण दी लोड़ है। और मैं जो फ्लड वास्ते या प्रीतम सिंह किसान या जेड़े किसान अज खुशी कर रहे हैं या जेड़े किसानां नूं ये कहिंदे सी गोदावरी बाद च होऊ 20,000 पहला मिल जू 20,000 तक ही मिलना सी, कईआं नूं 40,000 कह के वह भी फोटो आई हैं 4,000 दा विचों चैक निकल रहा। यह सारिया चीज़ों के खिलाफ और जो दिल्ली की सरकार ने बादल साहब थोनू रिक्वेस्ट है बासमती की एक्सपोर्ट प्याज की एक्सपोर्ट सेंटर की सरकार ने रोकी और जबकि भगवंत कहिंदा सी कि पानी घट वरतना पवे आप लियायो बासमती जे बासमती एक्सपोर्ट नहीं होगी तो पहली तो सीधी मार जिमें पंजाब चे सरकार मार रही है किसानों नू दिल्ली की सरकार भी ये मार रही है। ये खिलाफ भी एक मैं मता पेश करदा मैं सारिया दा दिल दिया गहराइया तो इत्थे आउण ते धन्नवाद भी करदा और बधाई भी दिना कि अज बदलाव की जिहड़ी है असल आवाज अज इत्थों निकलूगी। बादल साहब मैनू भी सीगा कि 1.25 साल होया सरकार बड़े नू लोगों ने हले पंचायतों च सरपंची की इलैक्शन लड़नी है पता नहीं किन्ने कहोंगे अंदर खाते तो कह देंगे मजीठा साहब थोड़े नाल है मगर हुण जिहड़े बाहरले खाते च ही आ गए हैं घर च 20-25 छड़ के आए घट्टो घट इसलिए जकारा छड़ दिओ कि पंजाब की खेतरी पार्टी पंजाब के पानिया की गल करने वाली पार्टी पंजाब के किसान मजदूर मुलाजम व्यापारिया की गल करने वाली पार्टी श्रोमणी अकाली दल ओनू मजबूत करके जाओगे छोड़ो जकारा बोले सोलिया वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। मैं हुण विराजमान जे इजाजत होवे